बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। होमी ऑनलाइन क्लिनिक पर वेलकम। मैं आज बात करूंगी खुश्क खांसी पर। तो खुश्क खांसी के मरीज जो होते हैं उनको खुश्क खांसी तो बार बार आती है बलगम के बगैर, और ऐसे मरीजों को देखें तो उनके होंठ खुश्क होते हैं, फटे हुए होते हैं, और पूछने पे पता चलता है कि उनको बार बार प्यास लगती है ज्यादा पानी पीने की। वो पानी पीते हैं लेकिन थोड़ी देर बाद उनका फिर मुंह और होंठ खुश्क हो जाते हैं और वो फिर पानी मांगते हैं। जी, ऐसे में मैं जो ज्यादातर मेडिसिन इस्तेमाल करवाती हूँ ब्रायोनिया। 90% तक मरीज तो ब्रायोनिया से ही ठीक हो जाते हैं। आपको इसके खुश्क खांसी की टिप्स बता दूं। जी, टिप्स में ये है कि आप 3 लीटर पानी लें, उसमें 3 टेबलस्पून चीनी के डालें और उसको बॉईल करें। बॉईल होने के बाद उसको आग बंद करके ठंडा होने दें और 3 दिन तक ऐसे ही पानी इस्तेमाल करें। इसके अलावा मरीज को सरसों के ऑयल की मालिश कर दें और 3 दिन तक मालिश करें। इंशाल्लाह 3 दिन के बाद मरीज ठीक हो जाएगा। बहुत शुक्रिया।